नमस्कार दोस्तों। आज मैं आपके लिए CGCRI की एक न्यू अपडेट लेकर के आया हूं, जो कि है न्यू एग्ज़ाम डेट, टाइपिंग एग्ज़ाम डेट और स्टेनोग्राफर के लिए जो स्टेनो वाली लैंग्वेज होती है वो लिखने की डेट, उनके एग्ज़ाम की जो न्यू डेट है वो। पहले ये एग्ज़ाम आपका पोस्टपोन हो गया था कोरोना वायरस की वजह से। अब इसकी न्यू डेट दे दी गई है, जिसका नोटिस 7 फरवरी को डाल दिया गया है। लेकिन मैं किसी पारिवारिक कारण से आपको वीडियो सही टाइम पर प्रोवाइड नहीं करवा सका, इसलिए आज मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो चलते हैं नोटिस की तरफ। नोटिस है द स्किल टेस्ट टाइप राइटिंग टेस्ट इन कंप्यूटर्स फॉर रिक्रूटमेंट टू द पोस्ट ऑफ जूनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट जनरल फाइनेंस एंड अकाउंटेंट्स या स्टोर एंड परचेज फॉर CSIR CGCRI विल बी हेल्ड फ्रॉम 14 to 16 मार्च 2022। यानी कि जैसे जनरल फाइनेंस अकाउंट और स्टोर एंड परचेज से जो भी वैकेंसियाँ थी जूनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट के लिए, उसका जो टाइपिंग टेस्ट है वो 14 से 16 मार्च को कंडक्ट करवाया जा रहा है। द लिंक फॉर डाउनलोडिंग कॉल लेटर्स हैज बीन सेंड टू द रजिस्टर्ड ईमेल IDs फॉर ऑल द शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स। All shortlisted candidates are therefore requested to check their respective emails, including their spam folder। सभी कैंडिडेट के जो रजिस्टर्ड ईमेल ID है, जो भी शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट है, उन सभी शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेटों के पास रेस्पेक्टिव ईमेल जो कि स्पैम फोल्डर के अंदर भेज दी गई है कि आपका एडमिट कार्ड है वो डाउनलोड होने की जो लिंक है वो सभी कैंडिडेट के पास, जो भी शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट हैं उन सभी के कैंडिडेट के पास स्पैम फोल्डर के अंदर एक लिंक दी गई है, जिससे कि आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। दे मे राइट एन ईमेल विथ इन 15 फरवरी 2022 mentioned their name, roll number, date of birth and mobile number to the following email ID। ऑल द रेस्पेक्टिव इन केस, हाँ, अगर किसी भी कैंडिडेट का किसी कारणवश एडमिट कार्ड नहीं निकल रहा है तो 15 फरवरी से पहले पहले रोल नंबर, नेम, डेट ऑफ बर्थ आदि इस ईमेल ID पर भेज सकते हैं, जो कि ईमेल ID आपको फॉलोइंग ईमेल ID के आगे दी गई है, इस पर आप भेज सकते हैं। तो 14 से 16 फरवरी तक JSA के लिए जो टाइपिंग है वो कंडक्ट करवाई जाएगी। अब चलते हैं JS यानी कि जूनियर स्टेनोग्राफर की तरफ। तो जूनियर स्टेनोग्राफर की जो नोटिस है मैं आपको दिखाता हूँ। ये आपकी जूनियर स्टेनोग्राफर की नोटिस है। तो दोस्तों ये भी 7 फरवरी को डाला गया था। तो इसका जो नोटिस है वो देखते हैं। द स्किल टेस्ट स्टेनोग्राफरी टेस्ट फॉर द रिक्रूटमेंट टू द पोस्ट ऑफ जूनियर स्टेनोग्राफर फॉर CSIR CGCRI विल बी हेल्ड ऑन 17 मार्च यानी कि 17 मार्च 2022। जो जूनियर स्टेनोग्राफर के लिए स्टेनोग्राफी टेस्ट है वो 17 मार्च को आयोजित किया जाएगा। द लिंक फॉर डाउनलोडिंग का लेटर, ये जो सभी डिटेल्स हैं वो आपकी सेम वही डिटेल है जो कि JSA के अंदर दी गई थी। यानी कि सभी कैंडिडेट का जो एडमिट कार्ड डाउनलोड होने का लिंक है वो उनके ईमेल ID पर भेज दिया गया है। जो भी कैंडिडेट स्टेनोग्राफर के अंदर शॉर्ट लिस्टेड किए गए थे स्टेनोग्राफी टेस्ट के लिए, उन सभी की ईमेल पर एडमिट कार्ड डाउनलोड होने का मेल भेज दिया गया है। और स्पैम फोल्डर के अंदर सभी जाकर के चेक करें। जिनका अगर नहीं यानी कि ईमेल नहीं आया है, जिन भी लोगों का, वो 15 फरवरी से पहले पहले इस ईमेल ID पर जो कि आपको दी गई है उस पर अपना नेम, रोल नंबर, डेट ऑफ बर्थ आदि भेज सकते हैं। तो यही थी आपकी जानकारी। थैंक यू, धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और भी आपको इसी प्रकार के न्यूज़ मैं प्रोवाइड करवाता रहूँगा वैकेंसी से संबंधित।